ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦੈਨਿਕ ਸਵੇਰਾ ਅਸੀਂ ਖੜੇ ਹਾਂ ਖਨੋਰੀ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਪਲ-ਪਲ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਖਬਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅ ਸ਼ੁਭਕਰਨ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਗੋਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਾ ਹੀ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਕਰਾਉਣ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਤਿਕ ਸਰੀਰ ਆ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਨਿਊ ਕੋ ਹਾਰਡ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ। ਉਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ 3:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਮਾਣੀ ਪਟਿਆਲਾ ਕੇ ਰਾਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਪੂਰੇ ਫੋਰਮ ਦੀ ਬੁਧੂ ਚਲੀ। दोनों फॉर्मों के नेता और सबने एक स्वर में ये कहा कि जब तक हमारे तो किसान भाई को न्याय नहीं मिलता जब शरीर परिवार को न्याय नहीं मिलता तब तक उनका पोस्टमार्टम भी नहीं होगा और ना ही उनका पार्थिव शरीर में जाएगा पहले उनको न्याय मिले उसके बाद पोस्टमार्टम होगा उसके बाद पार्थिव शरीर ਸਭ ਲਈ ਅੰਤਿਮ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਸਮਾਨਵਾਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਟ੍ਰੀਡ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਾਸ਼ੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਲੇਕਿਨ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਸ ਵੱਲ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ तमाम ਦੋਨੋਂ ਫਰਮਾਂ ਦੇ ਸਹਾਉ ਭਾਗ ਕਿ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਦਰਜ ਹੋ ਕੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਤੇ ਉਚਿਤ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ये महत्वपूर्ण तो है और अगर जब सरकार इस चीज को तो पूरा करेगी तो वो अच्छी बात है सरकार को लोगों की बात सुननी चाहिए लोगों को इंसाफ देने का कार्य सरकार का है कोई तो केंद्र सरकार तो लोगों पर जुल्म कर रही है तो यहाँ की सरकार को तो अपनी जिम्मेदारी समझते हुए दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई करनी चाहिए जो हरियाणा पुलिस हरियाणा के, के हैं मुझे तो मुझे पर्सनली मुझे एक बात लगती है तो जिस तरीके का व्यवहार इक्कीस तारीख को किया गया मुझे तो लगता है कि कोई पुलिस वाला या कोई पैरामिलिट्री फोर्स वाला या कोई आर्मी वाला कोई डिसिप्लिन फोर्स वाला व्यक्ति इस तरीके का व्यवहार नहीं कर सकता तो क्योंकि जो किया गया वहां पर सिविल ड्रेस ने उसको तो द्वारा किया गया अब ये भी एक जांच का विषय है वो सिविल ड्रेस में वो लोग कौन थे उसके इशारे पे आए हुए थे किसी पर्टिकुलर वर्ग के थे क्या उनका एजेंडा था तो सवाल ये बड़ा उठता है कि पुलिस की मौजूदगी होगा वो मार कर पुलिस को तो हर हाँ सिविलियन को एक तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए पुलिस को संविधान का प्रशासन का हिस्सा है लेकिन वो पुलिस के साथ सिविलियन जो वो कर रहे थे वो जिन्होंने ट्रैक्टर कॉलियां तोड़ी जिन्होंने एक भाई प्रीतपाल सिंह को जो अगवा करके लेके गए अभी उनकी हल्पना की है वो तो ये बड़ा महत्वपूर्ण जांच का विषय है और जब तक हमारी मांग पूरी तो नहीं होगी जब तक शहीद शुक्र सिंह को इंसाफ नहीं मिलेगा तब तो तक उनका पोस्टमार्टम नहीं होगा और इसके अलावा कल पांच वर्ष किसानी यहाँ पे हर अटैक से उनकी डेथ हो गई है और हमें ये डाउट है कल जैसे हम पटियाला हॉस्पिटल में थे तो डॉक्टरों ने बताया हमें थोड़ा बताया कि हमें भी यहाँ पे जो लोग गैस बेस हो सके थे लोग आए उनको पेपरों में तक मैसेज हो रहा है डॉक्टरों ने बताया कि इसको दवाई लेने की जरूरत है ये सीधा हमारे नर्वस सिस्टम के दवाई अटैक करती है। और हो सकता है ये अपना बुरा असर पांच दिन सात दिन दस दिन के बाद तो ये भी संभव है कि दर्शन सिंह जी उनकी चपेट में आ गए जहरीदी गैस के और उसके कारण उनको अटैक आया हो तो ये सब जांच का विषय है उस बात मुझे सात दिन पता लगेगी लेकिन जो भी हो रहा है वो जैसे देखा जाए कि जो टी आर गैस के गोले जो छोड़े गए हैं उस पर एक्सपायरी डेट चुकी है